रोज नकल्स क्रैक करते हो, सुनो क्या उससे आर्थराइटिस होता है? रिसर्च कहती है नहीं, नकल क्रैकिंग से आर्थराइटिस नहीं होता। वो पॉप साउंड गैस बबल्स के बस्ट होने की वजह से आती है, लेकिन बार बार करने से इरिटेशन और स्वेलिंग आ सकती है। तो अब जब आप नकल क्रैक करें तो घबराइए नहीं, नकल क्रैकिंग से आर्थराइटिस नहीं होती। बस इतना याद रखिए कि सिर्फ आवाज़ है तो ठीक है, लेकिन अगर दर्द, सूजन और स्टिफनेस है तो बॉडी कुछ सिग्नल दे रही है। उस सिग्नल को इग्नोर मत करें और एक्सपर्ट एडवाइस के लिए पेन फिजिशियन से कंसल्ट करें। थैंक यू।